हमारे घर से सन के बीच का डिस्टेंस 150 मिलियन किलोमीटर है और एक्चुअली ये काफी दूर है। सनलाइट को भी अर्थ तक पहुंचने में 8 मिनट 20 सेकंड लगते हैं, लेकिन अगर स्पेस में साउंड ट्रैवल कर सकती है तो सन की आवाज को धरती तक पहुंचने में 14 साल लग जाते हैं और सन की आवाज 100 से 130 डेसिबल तक सुनाई देती है। ये ऐसा ही है जैसे कि तुम हर टाइम किसी जेट इंजन की आवाज या कोई रॉक कॉन्सर्ट सुन रहे हो। सन हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट है। सन के सामने अर्थ सिर्फ इतनी सी है और हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा प्लैनेट जुपिटर की भी कुछ ज्यादा औकात नहीं है, पर अर्थ से ज्यादा है, क्योंकि 1000 जुपिटर सन के अंदर फिट हो सकते हैं, लेकिन 10 लाख अर्थ लगेंगी सन को भरने में।